हेलो गाइस, फिर से आ गया मैं आपका दोस्त। पब्लिक रिएक्शन में आपका स्वागत है। ये देख सकते हैं। ये ब्रेड वाला कितने दे दिया था? ये जो बाद में 2500। यार मेरी उंगलियां चेक करा के आनी पड़ेगी। कटर कटर बोल रही नाम तक। कटर कटर बोल रही है उंगलियां बहन इसके टाइम। तो देख सकते हैं गाइस, कंप्लीट हो गई। हाई ब्यूटी कमाल कर गई।